પોલીસે સ્થળ ઉપર પહોંચી અને હળવો લાઠીચાર્જ કરી લોકોને વાળ્યા હતા બનાવની જાણ થતા જેસીપી ડીસીપી એસીપી સહિતનો પોલીસ કાફલો મોટી સંખ્યામાં સ્થળ ઉપર પહોંચ્યો હતો અમદાવાદ દલ્લે દરવાજા પાસે ગૌ રક્ષકોએ પશુ ભરેલી ગાડી રોકી હતી ત્યારબાદ બે જૂથના લોકો સામસામે આવી ગયા હતા તો ગાડી રોકતા જ દિલ્હી દરવાજા ચાર રસ્તા પાસે ભારે હોબાળો મચ્યો હતો બે જૂથના લોકોએ સૂત્રોચ્ચાર કર્યા હતા જોકે પોલીસને જાણ થતા ઉચ્ચ અધિકારી સહિતનો પોલીસ કાફલો સ્થળ ઉપર પહોંચ્યો હતો પોલીસે સ્થળ ઉપર લાઠીચાર્જ પણ કર્યો હતો

वो यहाँ फरकी के सामने कुछ जीवदया के लोगों ने पकड़ा था ड्राइवर को मारा उसकी गाड़ी को तोड़ा उसके बाद देखा यह गया कि मुस्लिम समाज के यहाँ पे जो लोग थे उनको उन्होंने देखा कि भाई ये जो जानवरें कुर्बानी के लिए जा रहे हैं ये कोई गौ वंश या गौ, गौ माता नहीं थी कि जिसे ले जाया जाए और गैर कानूनी हो ये कानूनी है इसको रोकने के लिए जीवदया वालों ने गाड़ी रोकी थी उनके साथ बदतमीजी की उनके ऊपर हाथ उठाया जो गैरकानूनी है उसके बाद यहाँ के लोग गए और गाड़ियों को लेकर यहाँ पे आए उसके बाद देखा यह गया कि भाई बजरंग दल के लोग वीएचपी के लोग एक मतलब एक मोप की शक्ल में एक टोला बन गए मुस्लिम समुदाय का जो विस्तार है दिल्ली चकला जो हमेशा से शांति के लिए जाना जाता है जहाँ पे आके चौराहे पे बैठ के जे एस के नारे लगाए गए तो सबसे पहला तो सवाल ये होता है कि मुस्लिम विस्तार में जे एस के नारे लगाना ये संवैधानिक अधिकार नहीं है गैर संवैधानिक है आप एक बात समझिए किसी भारत देश के अंदर रहने वाले तमाम नागरिकों को अपने धर्म पे चलने का अधिकार है मैं नारे तकबीर अल्लाह अकबर किसी को डराने के लिए नहीं अपने मजहब पे चलने के लिए लगाऊंगा मैं हिंदुस्तान में जाके नारे तकबीर लगाऊंगा इसका मतलब ये हो मैं भय और डर का माहौल फैला रहा हूं इन लोगों ने आज जो किया है यह कहीं ना कहीं पुलिस को इनको दंडित करना चाहिए इनके ऊपर कार्यवाही करनी चाहिए और जैसा कि देखा गया कि मुस्लिम लोगों ने आज जो इस्तेमाल किया अपनी अकल का और जो बिल्कुल पैसन के साथ जमे रहे कानून को हाथ में ना लिया ये काबिल तारीफ थी और खास करके हम देश के मतलब गुजरात के जी, डीजीपी साहब और सीपी साहब से कहना चाहेंगे ये भारत देश तमाम भारतीयों का है ना कि किसी हिंदू का या मुसलमान का ये हिंदू राष्ट्र ना आज था ना कल है ना कभी होगा ये भारत था भारत है और हम इसको भारत ही रहने देंगे हम इस तरीके के कभी भी कोई भी लोग अगर आतंक मचाते तो उनके खिलाफ हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे और रोड पे आके इसका डेमोक्रेटिक तरीके से विरोध करेंगे पुलिस आपने क्या मांग की पुलिस प्रशासन से हमने मांग की कि जो गाड़ियाँ लाई जा रही है अगर कानून के दायरे में अगर उनका कोई जुर्म है तो उन्हें दंडित किया जाए क्योंकि एनिमल एक्ट है ऑलरेडी तो देश के अंदर जानवरों के लिए कानून है इंसानों के लिए कानून है जंगल के लिए कानून है ज़मीनों के लिए कानून है सब देश के अलग अलग कानून और लॉ बने हुए हैं तो फिर इनको अधिकार किसने दिया हम पुलिस प्रशासन से मांग करते हैं कि गुजरात नहीं पूरे देश के अंदर बकराईद के त्यौहार पर शांति प्रिय तरीके से मनाया जाए आने वाले वक्त में रथ यात्रा भी है उसको भी ध्यान में रखकर किसी भी समुदाय को परेशान ना किया जाए जिसके अंदर देश का माहौल खराब हो मैं खास करके इस देश के तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा कि हम लोग शांति बनाए रखें और भाईचारे की मिसाल देते हुए कोई भी लोग अगर कुछ गलत करते हैं तो उनके खिलाफ लॉ एंड ऑर्डर का पालन करते हुए पुलिस प्रशासन को सौ नंबर पर कॉल करके उनके ऊपर जो भी लीगल कार्यवाही हो कार्यवाही करें क्या लोग शांति के लिए क्या शांति की यही अपील है कि देश हमारा है और हम का मतलब होता है इसमें हिंदू भी आ गया और मुसलमान भी आ गया सिख भी आ गया ईसाई भी आ गया किसी को भी कानून सबसे ऊपर कानून है कानून के नीचे सारे लोग आते हैं अगर कोई कानून को हाथ में लेता है तो उसे छोड़ा नहीं जाएगा हम तमाम लोग आज इसीलिए जमा हुए थे कि कानून से ऊपर कोई नहीं है और पुलिस ने जिस तरीके से हमारे साथ कॉपरेट किया है पुलिस ने अभी भी हमारे साथ अच्छे तरीके से काम किया हम उनकी भी जो हमारे साथ कॉपरेट किया हम उसके भी शुक्रगुजार हैं खास करके बड़गुजर साहब जो आए थे उनके भी शुक्रगुजार तमाम पुलिस प्रशासन का शुक्रिया अदा करते हैं और आपको शांति बनाए रखनी मधुपुरा पुलिस स्टेशन ने माइपी बढ़ी કે દિલ્હી દરવાજા પાસે ટોળા ભેગા થયા છે પોલીસ તાત્કાલિક ઘટના સ્થળે પહોંચી ગઈ અને જે ટોળા હતા એને શાંતિથી સમજાવીને રવાના કર્યા છે એની સાથે સાથે જે ટ્રાફિક જામ થઈ ગયા હતા એને ટ્રાફિક પણ સુચારૂ કર્યા છે અને અત્યારે અહીંયા શાંતિ છે અને શાંતિપૂર્વક ટોળા રવાના થયા છે